राजस्थान और मध्य प्रदेश में खांसी की दवाई में एक खतरनाक रासायनिक पदार्थ पाया गया है जो बच्चों के लिए जानलेवा साबित हो सकता है और दोनों स्टेट की गवर्नमेंट में इस कॉफ सर्प को बैन कर दिया है और पूरे स्टेट में मेडिकल शॉप में दवाइयों की चेकिंग के लिए टीम भी भेज दी है और जनता से भी निवेदन है कि आप भी गवर्नमेंट अप्रूव मेडिसिन ही यूज करें। मिलावटी कप सिर्फ से लीवर फेल, किडनी फेल जैसी समस्या देखने को मिल रही है।